हेलो गाइस, आप लोग कैसे? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज मेरे पास एक सैमसंग B310E मॉडल आया है जिसमें बैटरी कनेक्टर का दिक्कत है। कस्टमर का कहना है कि इसका फ़ोन का डिस्प्ले बार बार बंद हो जाता है, फ़ोन कभी थोड़ा गिरने पर बंद हो जाता है। आप देख सकते हैं इसका बैटरी कनेक्टर ख़राब है। मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये जो कस्टमर ने जुगाड़ करके इसको चला रहा है, देखने में जूम करके दिखाना चाहता हूँ। इसमें कागज़ डाल रखा है बैटरी कनेक्टर में और इसको चला रहा था। आज मेरे पास आया इसको चेंज करवाने। आज मैं आपको लाइव वीडियो दिखाऊंगा कैसे बैटरी कनेक्टर को चेंज करें। ये सैमसंग का फ़ोन है। आप लोग लाइव बने रहे, मेरा वीडियो अच्छी तरह से देखें, थोड़ा भी स्किप ना करें। और बैटरी कनेक्टर कैसे लगता है वो आप अच्छी तरह से देखें। चलो अब वीडियो स्टार्ट करता हूँ। इसको पहले मैं खोलूँगा। देख सकते हैं मैं नट खोलने की कोशिश कर रहा हूँ। देख सकते हैं ये फ़ोन मैंने खोल रहा हूँ। ये B310 मॉडल है। पहले इसको लगाने के लिए मुझे पहले कीपैड बटन हटाना पड़ता है। उसके बाद इस क्षेत्र में हीट देंगे नीचे से, ऊपर से नहीं, नीचे देंगे। ऊपर से भी दे सकते हैं नॉर्मली, कि ताकि अलग अलग कंपोनेंट पे हीटिंग ना पहुँचे। ठीक है, चलो मैं इसको इस जगह रख के हीट देने की कोशिश करेंगे। पहले थोड़ा पेस्ट लगा लेंगे साइड में, इसके आगे पीछे पेस्ट लगा लेंगे। फिर मैं नीचे से इसको हीट देने की कोशिश करूँगा और इसको चारों तरफ थोड़ा थोड़ा हीटिंग देंगे इस पर, और इसको पकड़ कर रखेंगे चिमटी से। देख सकते हैं ये बैटरी कनेक्टर मैंने निकाल के इस जगह रख दिया हूँ। अब इसमें मैं न्यू बैटरी कनेक्टर ये है, ये पुरानी वाली है और ये न्यू है। इसके पीछे पहले मैं थोड़ा रिसोल्ड कर लूँगा, पेस्ट लगा लूँगा, थोड़ा हल्का रिसोल्ड कर लूँगा। इस पर हल्का रिसोल्ड करेंगे बैक साइड से। रिसोल्ड कर दिया है। अब इस क्षेत्र पे इसको मैं आराम से रखूँगा, चिमटी का सहारा लूँगा। देख सकते हैं, और नीचे से फिर उसी जगह हीट देंगे। इसको जगह पर रखने का काम करेंगे, थोड़ा थोड़ा हीट देंगे नीचे से। इसको छोड़ेंगे। थोड़ा मिस्टेक हो रहा है, इसको मैं बैठा लूँगा, थोड़ा दिक्कत दे रहा है। कोई भी काम मुश्किल नहीं होता है, प्रयास करने से काम होता है। इसको थोड़ा सब्र रखेंगे, मैं ये जाएगा अपना जगह पे।
वैसे दिक्कत दे रहा था, इसका एक ट्रिक है, इसके जो वी-वाइट की लाइन हल्का रिसोल्ड करेंगे, ठीक है, हल्का इसको रिसोल्ड करेंगे, फिर एसएमडी से यूज करेंगे, फिर मेरा काम बन जाएगा, ठीक है। रिसोल्ड करने के बाद ये अपना जगह पर रहेगा, फिर सावधानीपूर्वक लग जाएगा। देख सकते हैं ये अच्छी तरह से लग गया। मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसको ब्रश की मदद से साफ़ कर लेंगे क्लीनर से। देख सकते हैं ये परफेक्ट तरह से लग गया है। अब इसको मैं बॉडी में सेट कर दूंगा। ऐसे इसको अच्छी तरह से कस लेंगे। स्क्रू कस लेंगे, कस देंगे और ये बैटरी लगाएंगे, फिर ये फ़ोन को ऑन करेंगे। ये तो फ़ोन ऑन हो रहा है। अब ये फ़ोन पटकने से गिरने से बंद नहीं होगा। जो बीमारी था वो ठीक हो गया। अगर आप लोगों को मेरा चैनल अच्छे लगे तो, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना भूलिएगा दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग।